मैंने इंटरनेट पे देखी वर्ल्ड की सबसे छोटी वॉशिंग मशीन और मैंने मंगा ली। मेरे को लग रहा था कितनी ही छोटी होगी भाई, वॉशिंग मशीन तो आई, बट ये इतनी ज्यादा छोटी है कि यूएसबी से चलती है। इसको आप कैरी कर सकते हो, जेब में डाल सकते हो। इसको चलाने के लिए आपको बस बाल्टी में डालना है, प्लग को कनेक्ट करना है और इसके बाद ये नाच नाच के सारे कपड़े धो देती। मैंने मंगाई तो काफी आस लगा के थी, बट क्या है मेरे घर की बड़ी वाली वॉशिंग मशीन को रिप्लेस कर पाई। सबसे पहले हमने टी शर्ट गंदी कर ली है, हमने बाल्टी में पानी डाल के पाउडर डाल के इस मशीन को फिट कर दिया एंड अब फाइनली बारी है धुलाई की। सच में नाचने लग गई है, बिल्कुल नॉर्मल वाली मशीन की तरह। कपड़े धोने के बाद ये है हमारे फाइनल रिजल्ट्स। बड़ी वाली को तो रिप्लेस नहीं कर पाई, मेरे हिसाब से हाथ से घुमा घुमा के धो लेना।